अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ हाई बीपी के लिए स्पेशली। अगर आप या आपके घर में किसी को हाई बीपी की शिकायत है तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने एक पैन में ऑयल लिया है। ऑयल में मैंने ज़ीरा और लाल साबुत मिर्च ऐड की है। मिर्च को फ्राई करने के बाद मैंने मिर्च को निकाल लिया है। अब मैं इसमें मूंग दाल ऐड करूँगी, जो कि मैंने पहले से ही बॉईल कर ली थी। बॉईल करते टाइम मैंने उसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया था। अब हम बाद में नमक ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ये हम हाई बीपी के लिए बना रहे हैं। दाल ऐड करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से चलाऊंगी। फिर मैं इसमें पनीर क्यूब्स ऐड कर दूंगी। याद रखिए कि ये एक रेसिपी ही हाई बीपी का इलाज नहीं है। डॉक्टर की सलाह, कम नमक, रेगुलर एक्सरसाइज और हेल्दी लाइफस्टाइल भी जरूरी है। और साथ साथ मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। प्लीज़ आप मुझे ज़रूर सपोर्ट करिएगा। इसको चलाते हुए मैं इसमें ज़ीरा पाउडर ऐड करूँगी, चाट मसाला ऐड करूँगी और इसको अच्छे से चलाऊँगी। इसमें जो फ्राई की हुई साबुत लाल मिर्च थी वो ऐड कर दूँगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब हम इसमें कोरिएंडर लीफ और टोमेटो ऐड कर इसको सर्व कर लेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में हेल्दी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।